सबसे पहले ये लड़की एक गुब्बारे को फुगाती है, फिर एक पुतले को गुब्बारे पर खड़ा कर देती है। अब ये देखने में ऐसा लग रहा है कोई इंसान गुब्बारे पर चल रहा हो। उसके बाद ये लड़की अपने चप्पल पर ढेर सारे पेड़ और पुतले को रख देती है। अब ये देखने में ऐसा लग रहा है कपल स्विमिंग पूल में तैर रहे हो। और उसके बाद ये लड़की कॉटन स्वैप को मोबाइल के सामने रखती है और फिर एक सुपरमैन को खड़ा करती है। अब ये देखने में ऐसा लग रहा है सुपरमैन कॉटन स्वैप से बच रहा है और लास्ट वाला तो आपको नीचे ऊपर से हिला देगा। लेकिन उससे पहले आप लोग इस वीडियो को किस चीज से देख रहे हो, गेमिंग पीसी या मोबाइल? मेरी तरह मोबाइल में देखने वाले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट में अपने फोन का नाम लिखेंगे। और लास्ट में ये लड़की अपने चेहरे पर व्हाइट शुगर डालती है, फिर उसके बाद कुछ पुतलों को रख देती है। अब ये देखने में ऐसा लग रहा है कुछ